नमस्कार, मैं हूँ सिंगर नीता पटेल काचा। मॉर्निंग योगा में आज हम देखेंगे जल नीति और सूत्र नीति। आइए, जल नीति क्या है और सूत्र नीति क्या है ये आपको बताती हूँ। जल नीति में हमें पानी के द्वारा एक नाक से दूसरे नाक में से पानी निकाल के नाक को हमें साफ़ करना है, नोज़ को हमें साफ़ करना है। नाक में नोज़ में जमे हुए कफ को हमें बाहर निकालना है, उसको कहते हैं जल नीति। उसके लिए चाहिए क्या? तो जल नीति के लिए हमें चाहिए वार्म वाटर और उसमें सेंधा लौंग माने कच्चा जो नमक आता है वो हमें मिलाना है, और थोड़ा गर्म पानी, उबला हुआ लेकिन जो हम सहन कर सके वैसा उबला हुआ थोड़ा पानी, और उसके अंदर गर्म पानी में थोड़ा सा नमक मिलाना है। और उसके लिए चाहिए ऐसा कैथेटर्स, जो यहाँ से नोज़ ये रिंग है वहाँ से पानी निकलेगा और वो हमें नाक में से निकालना है, यानी यहाँ पर लगा के दूसरी तरफ से पानी बाहर निकालना है। मुंह से सांस नहीं लेना है, और आप ये करते समय बोल भी सकते हैं और सांस भी ले सकते हैं, लेकिन नाक में से सांस नहीं लेना, मुंह से सांस लेना है और नाक में से पानी बाहर निकालना है। ये आपको मैं करके दिखाती हूँ। अब मैंने यहाँ पर इसके अंदर पानी भर लिया है और इसको मैं अपने नोज़ के अंदर डालूँगी और थोड़ा सा मुंह ऐसा टर्न करके एक नोज़ल से दूसरे नोज़ल से पानी बाहर निकलेगा धीरे धीरे। आप देख सकते हैं मेरे दूसरे नोज़ल से पानी बाहर आ रहा है और मैं बोल भी रही हूँ, सांस भी ले रही हूँ। सांस मुंह से लेनी है। अब दूसरे नोज़ल से भी ये करना है। ऐसा करते समय आपको आँखों में से पानी भी निकलेगा, लेकिन नाक में जमा हुआ जो कफ है वो भी बाहर निकल जाएगा। ये सब क्रिया आपको योग टीचर या योग गुरु किसी की देख रेख में ही आपको करना है, ताकि आपसे कोई भूल ना हो, आपसे कुछ तकलीफ़ नहीं होगी आपको। और ये सभी लोग कर सकते हैं, बच्चों से बूढ़ों तक कोई भी ये काम कर सकता है। इससे नोज़ में से रहा हुआ जमा हुआ कफ बाहर निकलता है। और अब हम देखेंगे सूत्र नीति। सूत्र नीति क्या है? रबर की एक पाइप आती है और उसको नाक में से निकाल के मुंह में से हमें बाहर निकालना है। वो सूत्र को बाहर निकालना है हमें। उससे नाक में और गले में से जो कफ जमा हुआ होता है वो बाहर निकलेगा उससे। चलिए वो मैं आपको दिखाती हूँ। सूत्र नीति के लिए ऐसी रबर की पाइप आती है। इसमें एक आगे के द्वार पे ऐसा बंद छेड़ा होता है और दूसरे भाग पे ऐसा खुला हुआ होता है। तो हमें जो बंद है वो वहाँ से हमें नाक में डालना है, लेकिन उससे पहले हमें इस सिरे को गाय के घी से ऑयलिंग कर देना है, ताकि जब नाक में जाए तो उससे ऑयलिंग हो और आसानी से अंदर चला जाए। और इससे भी आँखों में से पानी निकलेगा। छींक भी आ सकती है, खांसी भी आ सकती है।
धीरे धीरे करके इसको नाक में डालना है। मुंह खुला रखना है और धीरे धीरे करके अंदर डालना है। आप देख सकते हैं इससे नाक भी साफ हो जाएगा, गला भी साफ हो जाएगा। तो ये थी जानकारी जल नीति और सूत्र नीति की। योग के द्वारा स्वस्थ रहे, निरोगी रहे और खुश रहे। नमस्कार। यूट्यूब और फेसबुक और sangeetclub.com वेबसाइट पे भी आप ये वीडियो देख सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगे तो शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। धन्यवाद।